राम राम भाई, सारे भाई है ना। तो आज अपने बुलडोजर के साथ कम से कम 4 या 5 महीने ज्यादा बिल्कुल खींचने हैं भाई। ज्यादा होगा तो ज्यादा खींचेंगे। अपने पास 4-5 आने वाले हैं, वो तो खींचने हैं। जितने ट्रैक्टर अपने पास हैं वो सारे खींचेंगे जिसके साथ, और फिर दिखाते हैं वीडियो में। लो भाई, निकाल के लेके चलते हैं अपने बुलडोजर को। लोकेशन पे आगे अपना होता है एक हॉलैंड की पावर है भाई।